बहुत अच्छी धूप निकली थी और धूप में ही बैठे-बैठे मुझे रिसीव हुआ ये पार्सल। ये मीशो से पार्सल आया है और मैंने मंगाई है अपनी बेटी के लिए एक ड्रेस। देखते हैं खोल के कैसे ड्रेस आई है और कलर तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। जैसा मैंने सोचा था वैसी ही ड्रेस है अकॉर्डिंग टू प्राइस। वेरी ब्यूटीफुल है और अभी बेटी का इंतज़ार कर रही हूँ, वो गई है स्कूल। जैसे ही आती है मैं उसको देखती हूँ और फाइनली ये देखिए मेरी बेटी ने पहन ली है। वेरी ब्यूटीफुल, वेरी कंफर्टेबल। बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है और बेटी को भी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और ये देखिए पूरी फिटिंग और कपड़ा भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। वेरी नाइस। आप भी, अगर आपकी भी कोई बेटी है इतनी बड़ी, आप बिल्कुल भी मंगा सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें।